अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं बनाने जा रही हूँ काढ़ा, जो बदलते हुए मौसम में बच्चों के लिए, बड़ों के लिए बहुत ही फ़ायदा करता है। तो आइए देखते हैं कैसे बनता है। इससे मैंने लिया है होममेड बटर। आप देसी घी भी ले लीजिए, गाय का, बहुत ही फ़ायदा करेगा। तो मैंने 1 चम्मच कोई छोटा सा बर्तन में ले लीजिए, जो हर टाइम गर्म करके इसको खाना होता है। तो आप बटर ले लीजिए, घर का बटर ले लीजिए, घी ले लीजिए, और उसमें मैं यहाँ पर डाल रही हूँ अदरक। अदरक को मैंने बारीक पीस लिया है, तो मैं यहाँ पर 2 चम्मच अदरक डाल रही हूँ घी में। तो अच्छे से स्लो गैस करके पकाना है। और उसी में मैं हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। अगर कच्चा हल्दी आपको मिल रहा है तो वो वाला ले लीजिए आप। और क्वांटिटी आप अपने हिसाब से ले लीजिए कि कितना जो है आपको कितना ज़्यादा बनाना है। तो मैंने ये गुड़ लिया है, गुड़ का छोटा टुकड़ा डाल करके इन सब को अच्छे से पका देना है। घी एकदम से छोड़ दे और उतना हमको पकाना है, स्लो स्लो। देखिए गैस का फ्लेम इतना स्लो किया है मैंने, और अच्छे से चलाते रहिए वरना नीचे जल जाएगा। आप सुबह शाम गरम करके इसको 1-1 चम्मच, जिसे सीने में जिसको कफ जम गया है ना, और सर्दी खांसी ठीक नहीं हो रही है, आप उसको होममेड काढ़ा ये खिलाइए। बहुत ही फ़ायदा करेगा अपने बच्चों को, बड़ों को। और ये देखिए, और टेस्ट भी बहुत बुरा नहीं है। मैंने इसमें चूँकि गुड़ डाला है इसलिए इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा होगा। आप ज़रूर ट्राई करिए इसे।